बिल भी दिखा दियो। अब फिर उन्होंने कहाँ फायदे उन्होंने बहस कर यार, मेरे तो ले जाते लेकिन पैसा मुझे दे दीजिए, हाथ से गिराओ तो पटक जा। मैं कौन सी गिराऊँ यार। हाँ हेलो आ रहे थे 10 मिनट 10-5 मिनट में आ रहे थे। सही लिया हो ना आओ बस। और मिस्त्री तो क्या है तेरा नाम? नहीं मैं धर्म को ले यार तू तूने बताया ना। देख धर्म को ने भी अपनी बैट उठते नहीं धर्म भी धर्म सही है तो यार। मतलब धर्म सही है तो जिसे लेगो जी ने अब कंपनी को कौन लिया डी चीज से आप एक बार सही है उनका ये अब एक बार तेरे कन पंखो ले जाऊं मोटर ले जाऊं कोई चीज तेरे कन ले आऊं कौन पहले पहले तेरे कन आऊं जीन मार फर्ज दिया अपना जने अब मुंह को नहीं ले तो फिर तेरे कन ले आतो फिर मेरी गलती जी ने वो अभी खरीद तो यार तू ले आतो सही सही बात। अब वो खरीद दियो कागज सो होगा और कागज दिखाती हो जब वो गारंटी भी खत्म होगी अब वो बोलिए पूरा सेट डलो मैं तेरे को बता रहा हूँ ना इस चीज को ध्यान रख। फिर नत्थू भाई साहब अलवर भेजते इसको या फिर उन एंड बोला तो और फिर उन्हें फीस दे तो सुन ना मेरी बात और वो वक्त फीस- करके जाते हो ना जाए 500 रुपया वो खुद बना ले तो ये होता है गो। ये होता मांगे है। तो मेरे कन 5000 दो कुछ कम हाँ। दे दीजिए तुम उन्हें बस बात अब दो पैसा चार- नहीं तो तेरे कन 5 दी तुझे भी खेती मुने लास्ट में आएगा तुम्हारा यहाँ कनु के पास दे दीजिए तेरे कन पैसा नहीं तू कहे बिल्कुल ठंडो मैं सुनता है ठंडो हो यार ठंडो को ना 5000 रुपये में सुनता है ठंडो 5000 का है ना खींची मैं तो कौन सुन रहा है